फ्रिज खुद खुल रहा था लेकिन पीछे कोई था ही नहीं। ये बंदा कंप्यूटर पर गेम खेल रहा होता है और उसकी बेटी भी उसके पास खड़ी हुई होती है। उसके बिल्कुल पीछे एक फ्रिज पड़ा होता है और किसी को पता नहीं चलता और फ्रिज का डोर धीरे धीरे खुल जाता है। कुछ सेकंड के बाद ये बंदा नोटिस करता है और पीछे मुड़कर देखता है तो फ्रिज का डोर ओपन होता है और ये उठकर बंद करने जाता है। बस अब वीडियो देखो। He's not catching ball with you? Yeah. You need somebody to play ball?